आइए मित्रों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसा घरेलू देसी नुस्खा जिससे अगर आपको सर्दी या खांसी और थोड़ा ज़ुकाम हो तो उस पर आप ये नुस्खा आज़मा सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ चीज़ें लेनी होती है। जैसे आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पर मैंने कुछ चीज़ें ली है। इसमें सबसे पहले होता है कुछ नीम के पत्ते, हरे नीम के पत्ते। और आप यहाँ देख सकते हैं ये गार्लिक्स के कुछ पार्ट्स है। लहसुन हम जिसे कहते हैं गार्लिक, उसे तोड़ कर रखिए दो चार। और ये कपूर है दोस्तों, आप पूरा ले सकते हैं, नहीं तो आधा ले सकते हैं एक समय के लिए। और ये हल्दी, एक चुटकी हल्दी लेनी है आपको, केवल एक चुटकी। तो सबसे पहले हमें नीम के पत्ते लेने हैं और उसे हल्के से हल्दी का लेप करना है, इस तरह से दोनों तरफ से। ऐसे आप दो चार नीम पत्ते ले लीजिए और उसे थोड़ी हल्दी लगा दीजिए। और आप यहाँ देख सकते हैं ये मैंने एक छोटी कटोरी ली है। इसमें आप कोई भी तेल डालना है आपको, 2 चम्मच या 3 चम्मच। तेल जैसे नारियल का तेल हो सकता है और सरसों का तेल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और हल्के से इसको डुबोना है पत्तों को, जिससे कि ये चिकना हो जाए। और उस पर हल्दी लगा देनी है दोस्तों। अभी मैंने पूरे नीम के पत्तों को हल्दी लगा दी है। और आप देख सकते हैं अभी ये नीम के पत्ते हमें कटोरी के ऊपर रख देने हैं, इस तरह से। और कुछ पत्ते आपको अंदर डालने हैं। और ये लहसुन आप देख सकते हैं, उसे भी डालना है। और आखिर में कपूर डालना है। उसे थोड़ा आप स्मैश करके डाल सकते हैं, तोड़कर। रख देना है। और उसके बाद अभी आपको कुछ समय के लिए कटोरी को मोमबत्ती पर गर्म करना होगा। और धीरे धीरे इसमें उबाल आते जाएगा। और जब ये अच्छे से उबलने लगेगा पूरा मिश्रण, तो उसकी जो भाप होगी उसे आपको लेना है आपके नाकों के द्वारा, मुंह के द्वारा। और इसकी जो भाप होगी वो एक तरह की औषधि भाप होगी, जिससे अगर आपका गला बैठा हो, ज़ुकाम हो, खिचखिच हो, छाती में भारीपन हो, उसके लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है दोस्तों। तो अभी ये गर्म हो रहा है, तो मैं आपको बताऊंगा इसकी भाप कैसे लेते हैं। तो आप अभी देख सकते हैं दोस्तों कि अभी ये मिश्रण उबल रहा है और इसमें से धीमी धीमी भाप आ रही है। एक महकी खुशबू आएगी। बस हमें इसे कुछ दूरी पर से इसे सूंघना है, इस तरह से सूंघना है। देखिए,